ये है मेन घर जहाँ था मंदिर। धोनी है, यहाँ पेड़ था। ये है बूबू का, बूबू ने जो बनाया धर्मशाला। इनका खेत था ना, कितना बड़ा है। वहाँ से हम पानी लाते थे, वहाँ से पानी लाते थे शिवलिंग में चढ़ाने के लिए। खड़ा होते इधर आ मेन मंदिर पे, यहाँ बैठ जाओ, हाथ जोड़ मंदिर की तरफ।